أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصل يا ربي على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وعجل لوليك الفرج يا كريم واجعل فرجنا بفرجه يا أرحم الراحمين توكلت على الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين عزیزان گرامی ہم ابھی تک جس بحث میں لگے ہوئے ہیں وہ ہے نقل دلائل کا ایک پوسٹ مارٹم تجزیہ تو جو کچھ آیتیں ہم نے آج تک پیش کیں ان میں سے میں پچھلی بار آخری ایک نقطہ جو بولا تھا وہ یہ بولا تھا کہ قرآن میں جو روش اللہ تعالیٰ نے استعمال کی ہے وہ ہے اثبات النفی کی اثبات النفی روش اثبات النفی روش اثبات النفی روش روش نے طریقہ اثبات النفی یہ روش اثبات النفی پتہ نہیں آپ سمجھ گئے پورا کا پورا اس لیے میں آج تھوڑا سا اس پہ ریپیٹ کروں گا دیکھیے جو یہ آیتیں خاص کر وہ آخری والی سورہ حشر کی دو آیتیں سورہ صافات کی ایک آیت اور سورہ توحید کی چار آیتیں ان کو نظر میں رکھیے تو ان کو نظر میں رکھ کے آپ کو پتہ چلے گا آدھے حصے میں آیتوں کے اللہ کے کچھ ہونے کی بات کی گئی اور دوسرے آدھے حصے میں اللہ کے کچھ نہ ہونے کی بات کی گئی ہے مثال کے طور پر سورہ توحید قل ہو اللہ احد احد یہ ایک ایسی صفت ہے جو اس میں ہے ایک ایک ہی ہے اور کوئی نہیں ہے ایسا ایک ہے جس کا دوسرا نہیں جس کا ثانی نہیں یعنی ہونے کی بات دوسری آیت ہے اللہ الصمد یہ بھی ہونے کی بات ہے اثبات اثبات اس کے بعد جتنی آیتیں ہیں اور دو وہ نہ ہونے کی باتیں قل ہو اللہ احد ہو اللہ احد اللہ الصمد پھر لم یلد ولم یولد دو آیتیں نہ ہونے کی بات کر رہی ہیں پہلی دو آیتیں اثبات کے بارے میں اور دوسری دو آیتیں جو ہے وہ نفی کے بارے میں یعنی اللہ کیا ہے اور اللہ کیا نہیں ہے اللہ کا شریک نہیں یہ نفی والی آیت اللہ یکتا ہے یہ اثبات والی آیت ہے آپ سے نا تو ان تمام آیتوں کا جب ہم تجزیہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ میں کچھ صفات ہیں وہ کچھ صفات کا دارہ ہے کچھ صفات کا رکھنے والا ہے اور کچھ صفات کا دارہ نہیں ہے ٹھیک ہے کہ نہیں یعنی کچھ چیزیں اس میں ہیں اور کچھ چیزیں نہیں ہیں جن صفات کا دارہ ہے وہ ان میں مثال کے طور پر یہ ہے کہ علم کا دارہ ہے علم ایسا عالم کہ عالم شہادت کا بھی عالم اور عالم غیب کا بھی عالم دونوں طرح کے علم اس کے پاس ہے تو لہذا عالم مکمل ہے باقی اس کے بغیر جو بھی ہیں وہ مکمل عالم نہیں ہے عالم شہادت ہو سکتے ہیں
आलम गैब नहीं हो सकते, और उस आलम शहादत में भी एक ख़ास ज़माने का जानते हैं, उसी चीज़ का जो माजी है वो नहीं जानते, जो मुस्तकबिल होगा वो भी नहीं जानते। तो गोया उनका इल्म जो है गैरुल्लाह का, अगर होगा भी किसी का तो वह इल्म जो होगा वो मुकम्मल इल्म नहीं होगा, यानी उनके इल्म में कमाल नहीं होगा। वह आलिम होंगे लेकिन बाकमाल नहीं, लेकिन अल्लाह जो है वह आलिम बाकमाल है। इस तरह कुदरत उसकी, उसका कोई एहसान ही नहीं, उसकी कुदरत जो उसमें कुदरत है, करने की ताकत है, जो कुछ चाहे करे। इदा अराद अल्लाह शयन फयकूल लहु कुन फयकून, मुख्तसर कुन, कलिमा कुन बोलेगा अल्लाह और खुद ब खुद हो जाएगा वो काम, जो भी जितना भी बड़ा हो जैसा भी हो, कायनात से तबाह हो जा, तबाह हो जा, चीज़ों को तबाह होने में बहुत टाइम लगता है, लेकिन अल्लाह जब कहेगा तबाह हो जा तो चश्मे ज़दन में तबाह हो जाएगा। कितना ही बड़ा काम क्यों ना हो, एक कहकशान क्यों ना बनानी हो, अल्लाह को कहने की देर है कौन, और वजूद में आएगी एक लम्हे के अंदर चश्मे ज़दन में, जितनी देर तक आप एक आँख की जो है ना ये आँख झपकना, आँख के झपकने के अंदर हो जाएगा। यह है इरादा, यह है कुदरत, यानी उसकी कुदरत का भी कोई एहसान ही नहीं है। और फिर है इरादा, जब वो इरादा करता है तो वो हो जाता है, समझ रहे ना, इल्म है, कुदरत है, इरादा है, और फिर क्या है, फिर है ऐसा मेहरबान कोई नहीं जैसा अल्लाह है। आपका बाप होगा, आपकी माँ होगी, सबसे ज़्यादा कहते हैं सबसे ज़्यादा पुरखलूस होती है माँ, बाप में फिर भी शायद खलूस में थोड़ी खोट होती है, लेकिन माँ के खलूस में, माँ की मोहब्बत में खोट नहीं होती खालिस। लेकिन अल्लाह मेहरबान है माँ से भी बढ़कर, माँ से भी बढ़कर अल्लाह मेहरबान है। अगर कभी कुछ हो जाए माँ आपको बचाना चाहेगी, नहीं बच सकते, लेकिन अल्लाह आपको बचाना चाहे तो बचाएगा। कोई मेहरबान है उसमें भी कोई उसका सानी नहीं। उसके बाद है रहीम है, रहम ऐसा करता है कोई और ऐसा नहीं करता, यानी कमाल का मेहरबान और कमाल का रहीम। उसके बाद हम सब मालिक हैं चीज़ों के, लेकिन एतबारी असली नहीं, चीज़ों के मालिक है, ये मेरा कलम है लेकिन ये हकीकी बात नहीं है, एतबारी इसको कहते हैं, एतबारी, एतबारी यानी मशरूत, इस वक्त मेरी है, मैं मर जाऊँगा ये मेरी नहीं रहेगी, जो चीज़ आपकी आज है कल नहीं होगी, कभी वो दूसरा ले जाएगा, या ये कि वो चीज़ ही आपसे तलब हो जाएगी। किसी भी लिहाज से मिल्कियत हमारे यहाँ मुतलक नहीं होती, लेकिन अल्लाह की मिल्कियत जो है वो मुतलक है, यानी हकीकी मालिक जो है वो है। हम किस किस्म के मालिक हैं, एतबारी मालिक, एतबारी का मतलब है अल्लाह ने करार दिया है और जितनी देर के लिए करार दिया है उतनी देर के लिए हम मालिक हैं, हमेशा के लिए नहीं हो सकते। आपको मालूम है कुछ ही साल पहले वाले बड़े बड़े जागीरदार, बड़े बड़े सरमायादार, बड़े बड़े ज़मींदार, बड़े बड़े नवाब आज फ़कीरी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। कोई जो कुछ उनके पास था मालो दौलत वगैरह, ज़मीनें जायदादें वगैरह वगैरह, आज नहीं उनके पास, ठीक है ना। गोया जो वो थे पिछले ज़माने में मालिक उन चीज़ों के, वो एतबारी था, वक्ती था, अल्लाह की तरफ से अनायत किया हुआ था। फिरौन एक ज़माने में, एक नहीं बल्कि बहुत सारे फिरौन बादशाह थे, फिर ज़माना आएगा आया कि फिरौनों की बादशाह ख़त्म हो गई, नमरूद शदाद कैसे कैसे बादशाह, और वो नहीं रहे बादशाह, उनका इख्तियार ख़त्म हो गया, उनकी बादशाह ख़त्म हो गई। गोया उनकी मिल्कियत और बादशाह जो है एतबारी थी, लेकिन अल्लाह की बादशाहत और अल्लाह की मिल्कियत जो है वो हकीकी है, समझना, ये फ़र्क है। हकीकी बादशाहत और हकीकी मालिकियत बस अल्लाह की है। और अगली चीज़ कि सिर्फ अल्लाह के साथ हम लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, सुबहान, सुबहान अल्लाह, सुबहान, सुबहान सिर्फ अल्लाह के साथ हम लगा सकते हैं, किसी और हस्ती के साथ आप सुबहान नहीं लगा सकते। किसी का नाम रखते हैं मोहम्मद सुबहान, सुबहान नहीं रखेंगे, सुबहान है ही नहीं नाम,
सुभान का मतलब क्या होता है? सुभान का मतलब होता है हर ऐब से पाक, हर ऐब से पाक व मुनज्जह। समझ ना, आप किसी को भी ले लें, किसी चीज़ को ले लें, किसी इंसान को ले लें, किसी जानवर को ले लें, किसी को ले लें, हर किसी में नक्स है, ऐब है, ख़ता है, नसियान है। अल इंसान मुरक्कब मिन अल खताई व नसियान, एक इंसान उमूमी तौर पर जो भी होगा मुरक्कब, ये मुरक्कब है किस चीज़ से, मिन अल खताई व नसियान, एक ख़ता से, यानी उनसे सरजद होती है, लग्जिश गुनाह सरजद होती है, गलती सरजद होती है, और निसियान, कल आपने पढ़ा आज बहुत सारा याद ही नहीं है कि नहीं, इसी को कहते हैं ऐब है। हम सब के सब साहिब ऐब हैं, कोई ना कोई ऐब है, लेकिन अल्लाह की वाहिद एक ज़ात है जो तमाम ऐबों से पाक है। एक में ऐब यह है कि ज़्यादा लंबा है, एक में ऐब यह है कि ज़्यादा छुटका है, ठिकना है, एक में ये ऐब है कि वो काला है, दूसरे ये आयब यह है कि वो गोरा है लेकिन खुला हुआ रंग नहीं है। इस तरह के मुख्तलिफ़ किस्म के आयब, कुछ ना कुछ आया, कई उनकी दोनों आँखें लेकिन कई कई कहीं ना कहीं हैं जो काने हैं या आमा हैं, कोई ना कोई आयब इंसान में होता है, कहीं तो बहुत सारे आयब होते हैं, कहीं कुछ ना कुछ होते हैं, लेकिन आयब के बगैर नहीं होते, ठीक है कि नहीं। कोई तो आयब होता है उसमें संगदिल होता है, कोई आयब होता है कि गुस्सेला होता है, किसी का के यहाँ ऐब होता है कि हर वक्त हंसता रहता है, कोई ना कोई ऐब किसी न किसी में होता है, ठीक है कि नहीं। अगर बिल्कुल परफेक्ट दिखेगा आपको, फिर भी उसमें ये ऐब है कि 90 साल की उम्र होगी उसकी, 100 साल की उम्र होगी, 150 साल की उम्र होगी, लेकिन आखिर पर नहीं होगा, कोई अफना उसकी ऐब है, उसके पास इमोर्टैलिटी नहीं है, जाविदानी नहीं है। तो ये जो फ़ानी हो ना, ये भी एक ऐब है, अभी था अभी नहीं है। आदमी बुलबुला है, किस चीज़ का, पानी का, फूक निकल गई ख़त्म, ठीक है कि नहीं। कोई ना कोई ऐब होता है, इंसानों में नहीं चीज़ों में भी ऐब होता है, आप समझे कि नहीं। ऐबों से, नकाइस से, ख़राबियों से, बदियों से जो मुनज़्ज़ह और पाक है वो सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात है, सही कि नहीं। ये भी उसमें एक चीज़ है कि हर किस्म के ऐब से पाक। और फिर अमन देने वाला मोमिन, ये नाम है इसका मोमिन, ये अमन देने वाला नहीं है, अभी आपको अमन देगा, कल लड़ाई करेगा आपसे तो अमन ख़त्म हो गया। अमन सही अमन देने वाला, अमन अता करने वाला, आपको अमन की ज़िंदगी अता करने वाला, अमन के साथ ज़िंदगी गुजारने का मौका देने वाला सिर्फ़ वही है। अमन देगा तो वही देगा, वरना हर जगह लड़ाई या फसाद पता नहीं क्या क्या। अगर अल्लाह चाहे कि अमन कायम हो, यूँ हो जाएगा, लेकिन चूंकि जन्नत और जहन्नम के लिए आजमाना है लोगों को, तो इसलिए अमन नहीं है, लेकिन तमाम कायनात में बजाय खुद अमन है, बिलूम मजमू तौर पर ऑन द होल एक अमन है, यानी सिस्टमेटिक लाइफ है, मुनज़्ज़म ज़िंदगी गुजर रही है। ये जो कहीं बदअमनी है तो ये मुख्तसर सी बात है, इसकी कोई हैसियत नहीं, कुछ साल ऊपर मुहित होती है बाद में अमन बरकरार हो जाता है, क्योंकि लोग खुद ब खुद तंग आते हैं लड़ाइयों से झगड़ों से, फिर कहते हैं इसे हम तबाह हो गए तो अब अमन करेंगे। जंगों के बाद अमन के माहदे होते हैं क्योंकि ज़रूरत है। तो लेकिन असली अमन देने वाला कौन है? असली अमन देने वाला अल्लाह है, कोई और अमन नहीं दे सकते। और फिर आपकी निगहबानी करने वाला, आप पे नज़र रखने वाला, और वो निगहबानी भी वही करता है। वो निगहबानी ना करें तो हम ज़िंदा नहीं रह सकते, हम ज़िंदा नहीं रह सकते हैं। आप बाहर निकलेंगे, हमारे इलाकों में आजकल ऐसा है, आप बाहर निकलेंगे तो खौफ रहता है कहीं शेर ना हो, कहीं भालू ना हो, क्या पता है, कोई एतबार ही नहीं। तो मगर निगहबानी अल्लाह की क्या है, आप निकलिए, अगर आपके मुकद्दर में नहीं है तो कोई जानवर आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकता, समझ रहे कि नहीं। तो ये निगहबानी कौन करता है आपकी? आपके लिए मुकर्रर हैं फरिश्ते, और वो फरिश्ते आपकी निगहबानी करते हैं। जब आपका हमारा वक्त आता है इस दुनिया से जाने का, तो उन बॉडीगार्ड्स को वापस बुलाया जाता है, आ जाओ वापस,
अब इसे बॉडी गार्ड ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसका वक्त आखिरी आ गया। तो मामूली सी फिसलन से वो नीचे गिरता है और ऐसा गिरता है कि उसी वक्त उसका दम निकलता है, मौत आ जाती है उसी वक्त, समझ रहे ना। तो लिहाजा लेकिन निगहबानी करने वाला जब निगहबानी करने पे आए तो आपकी निगहबानी हो, देखो ये परवाह नहीं, आपकी रखवाली करने वाला वही ऊपर वाला है, निगहबान है। और उसके बाद कितना भी ताकतवर इंसान हो, चीज़ हो, जानदार हो, गैर जानदार हो, जो भी हो, लेकिन अल्लाह के मुकाबले में कोई ताकतवर नहीं। कितना भी ताकतवर हो उसके मुकाबले में कमज़ोर है, ज़ाइफ है। असली गालिब जो है, गालिब आने वाला है, गालिब कुल गालिब, वो सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात सब पे गालिब आने वाला, क्योंकि गलबा उसी का है, गलबा आखिर पर उसी का है। और इसी तरह ज़बरदस्त जब्बार, ज़बरदस्त अज़ीज़, ज़बरदस्त अज़ीज़, जब्बार नहीं अज़ीज़, ज़बरदस्त जो है, ज़बरदस्त यानी काफ़ी ताकत वाला, वो भी वही, कोई मुकाबला नहीं। किबरियाई किसको सजती है, बड़ाई, आप कहेंगे मैं बड़ा हूँ, कुछ भी नहीं, कोई कहेगा मैं बड़ा हूँ, कोई बड़ा नहीं, क्यों, क्योंकि बड़ाई जो है वो मुख्तस है, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इस तरह जो किबरियाई है, किबरियाई बड़ा होने का, वो किसको सजती है, किसके लिए मखसूस है, अल्लाह के लिए, किबरियाई का मालिक है। तो ये है मुख्तसरन बहुत सारी चीज़ें जो उसके बारे में फिट आती हैं, कहीं और आप इनको लगा नहीं सकते। दवाम उसी पे फिट आता है, हमेशा कयूम उसी पे फिट आता है, जब ही वो कायम है तभी हम भी कायम हैं, कायनात भी कायम है। अगर वो एक इशारे से हस्ती निस्ती में बदल जाएगी, अगर एक ज़रा अल्लाह की जो तमाम कायनात पर एक निगहबानी है, अगर वो एक ज़रा अल्लाह ताला उसे तवज्जो हटाए ले कायनात से, तो तवज्जो नीस्ती में बदल जाएगी, हस्ती आलम हस्ती नीस्ती में बदल जाएगा, कुछ बाकी नहीं रहेगा, समझ रहे हैं ना। तो ये चीज़ भी जो है ये भी अल्लाह से मुख्तस है, कौन सी चीज़, क़य्यूम होना, दवाम होना, हमेशा के लिए होना, हमेशगी, जाविदानी अल्लाह से मुख्तस है, बाकी किसी के। तो ये है असबात वाले असबात, ये कुरान में जगह जगह इनका जिक्र है, इनको आप जमा करेंगे एक बहुत बड़ी किताब बनेगी, कौन सी चीज़ अल्लाह का, अल्लाह किस किस चीज़ का दारा है, यानी रखने वाला पोजेसर किस किस चीज़ का दारा। और बहुत सारी चीज़ें जो अल्लाह से मुख्तस नहीं है, अल्लाह के साथ उनका ताल्लुक नहीं है, गैर अल्लाह के साथ ताल्लुक, उसमें मसलन शिर्क, कोई शरीक अल्लाह का नहीं। और इसी तरह से मसबूक बिल गैर नहीं, यानी ये नहीं कि पहले एक चीज़ थी अब दूसरी चीज़ बन गई, जैसे वाकई दुनिया में जो चीज़ें मादी चीज़ें वो पहले एक हालत में होती हैं और मैं हालत बदल के दूसरी हालत में आ जाते हैं, गोया पहले गैर थे अब कुछ और बन गए, मसबूक बिल गैर। और इसी तरह मसबूक बिल अदम, हम सब के सब अदम पहले थे, अदम से वजूद में आए, लेकिन अल्लाह के लिए आप ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, वो मसबूक बिल अदम नहीं था, वो हमेशा से था, हमेशा तक रहेगा, मसबूक बिल अदम नहीं। और इसी तरह से हमारा आगाज़ भी है, इंतिबाह भी होगा, आगाज़ कब शुरू हम हो गए, कर अल्लाह ने हमको बनाया, जब हमने रूहें बना दी, और फिर इंतहा कब ये ख़त्म हो जाएगा, सब कुछ अल्लाह चाहेगा, तब बाकी नहीं रहेंगे कोई चीज़ें, लेकिन अल्लाह के लिए ऐसा नहीं है, उसके लिए कोई आगाज़ नहीं, कोई इंतहा नहीं, बाकी सब चीज़ों के लिए एक आगाज़ है, एक इंतहा है, शुरू कब हो गए हैं और कब तक रहेंगे, आगाज़ है और इंतहा है, इब्तिदा है और इंतहा है, आगाज़ है अंजाम है, इब्तिदा है इंतहा है, ये तमाम कायनात की मादी चीज़ों के बारे में है, लेकिन अल्लाह के बारे में ऐसा नहीं है, ना कोई आगाज़ है, ना कोई अंजाम है, ना कोई इब्तिदा है, ना कोई इंतहा है, हमेशा से था अज़ली, हमेशा से था अबदी, हमेशा तक रहेगा, आप ये नहीं बता सकते फलां पॉइंट से था और फलां पॉइंट तक रहेगा, अल्लाह के लिए ये चीज़ रवा नहीं है, ऐसा नहीं कह सकते आप। और फिर आम चीज़ ख़ास चीज़ कि हर मादी चीज़ का जिस्म है,
कई मादी हकीकतें हैं जिनका जिस्म है भी नहीं, वो आपने पढ़ लिया है, जैसे बिजली है उसका जिस्म नहीं, तजसीम नहीं, मुजस्म नहीं, लेकिन अल्लाह का भी कोई जिस्म नहीं हो सकता है। अक्सर चीज़ों मादी चीज़ों अक्सर चीज़ों का जिस्म है, मुजस्म है, दाराए जिस्म है, लेकिन अल्लाह दाराए जिस्म नहीं है। दाराए जिस्म हो जाएगा, महदूद हो जाएगा। जब कोई चीज़ जिस्म की जिस्मानी सूरत अख्तियार करते हैं, महदूद हो जाते हैं, इस जिस्म से बाहर जो कुछ है वो नहीं है। ये कलम है तो ये कलम है, इससे बाहर जो कुछ यहाँ यहाँ से है वो कलम नहीं है। यानी जो ही तजसीम पैदा होता है जिस्म किसी चीज़ की चीज़ के लिए हो जाता है, तजसीम हो जाता है, यानी जिस्म की सूरत अख्तियार करता है मादा, तो फिर वो महदूद हो जाता है, और अल्लाह ला महदूद है, इसलिए जिस्म नहीं है। उसके बाद मुतमक्किन बिल मकान नहीं है। हम कहेंगे कहाँ है अल्लाह, नहीं कह सकते फलां जगह है फलां जगह नहीं है। जो ही हम कहेंगे इतने में अल्लाह है, तो इसके बाकर हो गया मतलब आदम, वो नहीं है वहाँ वहाँ। और ये भी एक ऐब है, हमने कहा कि अल्लाह हर ऐब से पाक है, ठीक है नहीं, तो लिहाजा मकान नहीं, मकान नहीं, और ज़मान नहीं, ज़मान वही जो हमने कहा कि इब्तिदा और इंतहा नहीं है उसकी, और फिर मादी सरहदों का असीर नहीं है। ये चीज़ है यहाँ, ये मादी सरहदें हैं, यहाँ से यहाँ तक है, नीचे भी नहीं है, ऊपर भी नहीं है, इससे बाहर भी नहीं है, इससे बाहर, इससे बाहर, इससे बाहर नहीं है, ना ऊपर है नहीं ये है। कोया सरहदी जो इसकी हैं जगहें, उन सरहदों से क्या का हर चीज़ सरहदों की असीर होती है, सरहदों में कैद होती है। इतने सारे हिंदुस्तान इतना सारा है, इससे बाहर नहीं है। इधर जाइए पाकिस्तान है, उधर जाइए चीन है, इधर जाइए समंदर है, उधर जाइए कोई और मुल्क है। गोया सरहदों में हर चीज़ कैद होती है, लेकिन अल्लाह सरहदों की कैद से आज़ाद है। और फिर इसी तरह से वालिद नहीं, वलद नहीं, ना किसी का बाप है ना किसी का बेटा है, वालिद नहीं, मौलूद नहीं। उसके बाद ख़ास चीज़ और वो है, ये है कि उसकी ज़ात में हरकत और तगैयुर का वजूद नहीं है। हरकत जहाँ होगी वहाँ तगैयुर होगा, जहाँ भी हरकत आप देखेंगे वहाँ तगैयुर होगा, तब्दीली होगी। इस वक्त ये यहाँ है, हरकत करते करते यहाँ पहुँच जाएगी, गोया तगैयुर आ गया। जहाँ हरकत होगी वहाँ तगैयुर होगा, और अल्लाह के लिए हरकत और तगैयुर जायज़ नहीं है। समझ रहे हैं कि नहीं? और अपने पैदा करने का काम जो है अल्लाह ने, कार्य आफरीनिश यानी पैदा करने का काम किसी को सुपुर्द नहीं किया है। कभी कोई कहेगा ये काम अल्लाह ने फलां के ज़िम्मे रखा है, और खुद अब वो कुछ नहीं करता है, समझ रहे ना? तो ऐसी बात नहीं है। उसके हुक्म से फरिश्ते काम करते हैं, अंबिया काम करते हैं, इमाम काम करते हैं, औसिया काम करते हैं, उसके हुक्म से उसका इजाज़त लेके है, लेकिन जो काम वो करते हैं वो टोटली उनके सुपुर्द नहीं है। एक ज़माने में था, उसके बाद ख़त्म हो गया। जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जब उसे कहा गया कि अज़ाब आने वाला है, तो वो मायूस हो गए, तो लोग उसे कहा अज़ाब आने वाला है, आप संभले नहीं, इसलिए मैं यहाँ से जाता हूँ। तो वहाँ से चले गए, कोई दूसरा आ गया, उसने कहा क्या कहा यूं, उसने कहा यूँ, कहा आप अल्लाह की मेहरबानी से क्यों ना उम्मीद होते हैं, मतलब उम्मीद हो, ये तौबा कीजिए, तौबा कीजिए, अल्लाह कबूल करेगा। तो उसने लोगों ने ऐसा ही किया, तो अल्लाह कबूल हो गया, और यूं उसका क्या बना, मायूस की वजह से यूं उसका ऐसा बना कि जहाज ही डावाडोल होने लगा, और कोरा डाला गया, और कोरा डालने में पता चला कि अल्लाह ने कहा कि कोई गुनाहगार है जिसकी वजह से ऐसा तूफ़ान आया कि हम सब की ज़िंदगियां ख़तरे में हैं, तो ये कौन है, ये कैसे पता चलेगा? हर किसी का कुर्रा डालिए, जिसका भी कुर्रा निकलेगा उसको जहाज से बाहर कीजिए पानी में। तो कुर्रा निकला हज़रत यूनुस के नाम पर, और हज़रत यूनुस को जब फेंका गया दरिया में, तो एक मछली तैयार थी, उसको अपने पेट में निकल के रख लिया, पता नहीं 40 दिन या कितना टाइम, आप समझेंगे। गोया जितनी देर वो उससे पहले था तो नबी था, तो जब वहाँ से वो चला गया तो नबी होने का जो पोस्ट था वो ख़त्म हो गया, और अल्लाह को एक तूफ़ान पैदा करना पड़ा कि उसको वहाँ से हटा, वहाँ से भी हटा दें। और अल्लाह की मेहरबानी ये थी कि नबी तो था पहले, तो इसलिए उस पर थोड़ा सा रहम किया कि उसको ज़िंदा रखा, लेकिन मछली के पेट में।
और जितनी देर तक मछली के पेट में वो था वो नबी नहीं था, तब तक नबी वो दूसरा था जिसने लोगों को सही पैगाम दिया और लोगों ने तौबा कर ली, ठीक है कि नहीं। तो लिहाजा किसी को आज नबी रखा कल नबी नहीं रखा। हज़रत मूसा उल अज़म पैगंबर थे, उसको हुक्म दिया कि एक शख्स है फ़कीर कोई एक, आप उसके पास जाके कुछ देर उसके पास ज़िंदगी गुजारो, आप उससे कुछ सीखेंगे। गोया उल अज़म पैगंबर के लिए हज़रत खज़र को सामने लाया कि वो उल अज़म पैगंबर को भी कुछ चीज़ें सिखाएगा, गोया उल अज़म पैगंबर से भी ऊँचा हज़रत खज़र। ये राज हैं, ये भेद हैं अल्लाह की कायनात के, ये समझने की ज़रूरत है। और इसे हमें क्या पता चलेगा, इसे हमें ये पता चलेगा कि कोई काम हतमन हमेशा के लिए अल्लाह किसी के सुपुर्द नहीं करता है। जब करेगा तो करेगा, जब करेगा तो करेगा, लेकिन फिर वो हतमी नहीं होता है, यानी मुकम्मल टोटल ट्रांसफ़र ऑफ पावर्स नहीं होता है। जितना अल्लाह ने मुकर्रर किया उतने ही पावर्स हैं। इज़राइल के लिए पावर्स मुकर्रर हैं, उससे सरमो वो इनहराफ़ नहीं कर सकता, इधर उधर नहीं जा सकता, तजावुज़ नहीं हो सकता है। हज़रत जिब्राइल के ज़िम्मे है अलैहिस्सलाम, उसके ज़िम्मे क्या काम है, पैगंबरों के पास वहय लाना, अल्लाह के मैसेज उनके पास पहुँचाना। तो इससे बाहर और कोई काम उसका नहीं है, अल्लाह ने ये काम रखा है और ये काम भी फाइनल नहीं है। जब कहेगा अब वापस आ जाओ तो वापस आना है। हज़रत इदरीस थे तो उनको जो मलकुल मौत थे इज़राइल अलैहिस्सलाम, तो कहा कि मैं देखना चाहता हूँ मैं मरता कैसे आदमी। तो इज़राइल ने कहा मैं दिखाता हूँ, तो मर गया। तो अब चूँकि उसका अभी टाइम नहीं था तो कहा मुझे मैं तो थोड़ा अभी टाइम है, मुझे वापस ज़िंदा करो, वापस ज़िंदा हो गया। अब दोबारा मरना है तो कैसे मरेगा, मैंने भी ज़िंदगी में एक ही बार तो मौत का मज़ा चखना है, वो मैं चख चुका, मैं क्यों दोबारा मरूँ। अल्लाह ने कहा रहने दो इसको, ज़िंदा ही रहने दो, ये सही बोल रहा है, आपने इसको मौत का मज़ा चखाया, अब दोबारा क्यों मौत का मज़ा चखाना है, रहने दो वो ज़िंदा है, ठीक है कि नहीं। तो यानी जो पावर्स किसी किसी को मिलते हैं तो वो एब्सोल्यूट पावर्स नहीं होते, एब्सोल्यूट पावर्स नहीं होते। यानी कार्य आफरीनिश अल्लाह किसी के सुपुर्द टोटली नहीं करता है, यानी मुकम्मल जो मास्टर है डायरेक्टर है वो खुद बस वही है और कोई नहीं है, यही तौहीद है, समझ रहे कि नहीं। तो वक्त तमाम हो गया तो इसलिए आज इतना ही, आगे इंशाल्लाह ले जाएंगे बहस। आप समझ गए या नहीं समझ गए, आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल